हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एंड एवरीवन। आई होप आप सभी ठीक होंगे, बढ़िया होंगे। तो गाइस, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो गाइस, आज मैं जो हूँ थोड़ा बिजी रह गया गाइस, थोड़ा काम था मेरे को। तो गाइस, मैं उसी के कारण आज वीडियो भी नहीं बना पाया। मैंने सोचा फ्रेंड्स के साथ थोड़ा काम है, तो मैं आज फ्रेंड्स थोड़ा बिजी रह गया, जिसके कारण मैं वीडियो नहीं बना पाया गाइस। तो मैं आज गया था सेब तोड़ने गाइस। तो मतलब कि गर्मी बहुत थी गाइस, रेल बन गई आज तो मेरी। तो मैंने सोचा घर में भी क्या करना है आज, तो मैंने सोच लिया कि चलो सेब तोड़ने जाते हैं आज, दिहाड़ी लगा लेते हैं गाइस, थोड़ा गरीब आदमी हूँ। तो गाइस, मैंने एक दो वीडियो चढ़ाई गाइस पहले यूट्यूब पर, जो उसमें फ्रेंड्स के कमेंट आए कि भाई आपकी आवाज़ थोड़ी कम आ रही है। तो मैंने बोला कि फिर फ्रेंड्स, ये आवाज़ मेरी इस कारण आ रही है थोड़ी कम कि मेरा जो स्पीकर है फ़ोन का वो ख़राब हो गया है, मतलब तभी आवाज़ मेरी कम आ रही है। तो मैंने सोचा कि इस आवाज़ के लिए अब क्या करूं। फिर माइंड में आया कि माइक ख़रीद लेता हूं, तो उसी से मेरी आवाज़ जो है फुल आ जाएगी। तो गाइस, मैंने एक माइक खरीदा है जो 500 का पड़ा हुआ है। ये देखिए गाइस, ये वो माइक है। यहाँ पर इसको जो है सेल लगता है गाइस, यहाँ पर इस माइक को। तो ये देखिए कितना सा माइक है गाइस, छोटा सा है। तो ये देखिए गाइस, तो एक मैंने दूसरा लिया जो लगाया हुआ है, ये भी माइक है गाइस। तो अब शायद मेरी आवाज़ जो है थोड़ी बढ़ जाएगी गाइस, माइक के कारण थोड़ा मेरे फ़ोन में थोड़ी ख़राबी है। तो गाइस, इसी कारण मेरी आवाज़ कम आती है। मैंने सोचा फ्रेंड्स को बताते हैं कि वो आवाज़ मेरी जो है क्यों कम आती है। तो गाइस, अभी अभी बस मेरा लंच हुआ है। तो गाइस, मैंने अभी जो लंच किया मैं दिखाता हूँ किचन में, मतलब मम्मी पापा भाई भाभी सभी थे। तो बस अभी लंच हुआ गाइस मेरा जो है, तो मैं आपको दिखाता हूँ मैंने जो लंच किया है, मैं वो दिखाता हूँ आपको। रुको गाइस, बने रहे मेरे यूट्यूब चैनल के साथ। A few moments later. A few moments later.